मित्रों, आज हमारे साथ पूनम बेन है। उसको सर्वाइकल स्पॉन्डिलाइटिस की दिक्कत थी, तो हम उसका एमआरआई एक्सरे देखेंगे। आप देख सकते हैं इधर उसको C3, 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7 में डिस्क बल्ग है। आप देख सकते हैं। पूनम बेन, आप कहाँ से आ रहे हैं? सर्वप्रथम अहमदाबाद से। अहमदाबाद से। अहमदाबाद। अहमदाबाद से आपको क्या दिक्कत थी? मुझे ये बैक में प्रॉब्लम थी और पीछे से गैप पड़ रहा था और नसें पूरी मेरी वो ब्लॉक होने लगी थी, यानी ब्लड पहुंच नहीं रहा था उसमें। ये कितने तो साल से दिक्कत थी? ये करीबन 4-5 साल हो गए। 4-5 साल हो गए। हाँ, दिक्कत कैसी होती थी आपको? यानी क्या होता था पता है, पैर में सूजन आ जाती थी, हाथ में वो झंझनाहट सी हो जाती थी, फिर पैर नीचे रख नहीं पाते थे, सो नहीं पाते थे, सोए तो यहाँ पीछे से दर्द होता था बहुत। और बहुत सारी प्रॉब्लम होती थी बैक में ना, सब जगह यानी जैसे शरीर जैसे था ही नहीं, ऐसे हो रहा था पूरा। पूनम जी, अभी कैसा लग रहा है आपको? अभी मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, अभी बहुत ही। दर्द होता है आपको? नहीं, अभी बिल्कुल दर्द नहीं हो रहा था। यहाँ पे थोड़ी सूजन हो गई थी, वो भी थोड़ी मुझे वो लग रहा है कि अब दर्द निकल, लेकिन वहाँ पे मुझे बहुत दर्द हो रहा था, अभी नहीं इसमें हो क्या रहा है, आपको जो डिस्क बल्ग था हाँ, C4-5 में, जो इसमें हमने गादी अंदर डाल दी, इसकी हाँ, वजह से आपको जो कंप्रेस हो रही थी हाँ। नर्व्स, वो कंप्रेस होनी बंद हो गई, इसलिए अच्छा, आपको अभी ठीक हो गया। ठीक हो तो गया। पूनम बीन, आपका ये वीडियो हम यूट्यूब में डाल सकते हैं? हाँ, बिल्कुल। ये पेन था ने हाँ। हाउ ढीलो मेक दे जो जो आह! ऊंडो श्वास लो, छोड़ो, ऊंडो श्वास लो, छोड़ो, ऊंडो श्वास लो, पूनम बीन, छोड़ो। आओ रिलैक्स, आओ, ऊंडो श्वास लो, छोड़ो, आओ रिलैक्स हो पूनम बीन। रिलैक्स। शरीर लूज रखो। रिलैक्स होना।